गोदा शाम को तेरा हिसाब क्लियर करवाइंदा। हाँ ना दे मोटर खराब है पूरी तनख्वाह पूरी मोटर बनवा देना खराब है आज मैं आखी रखा हाँ कोई हाथ मार साथ गोदा तनख्वाह चंगी दे से हाथ मेरे तनख्वाह 12 महीने झगड़ दे 12 महीने ये झगड़ दे तय कोई गाल की थी मैं किਵੇਂ गाल करा भाई तो हाँ माशाल्लाह जल्दी कर खाल भो कर चोखा खा खेलनी ते चोखा खाल खेलनी थी बस आराम कर खाड़ हाँ जल्दी बड़ा तू यो ही गोदा ही तो पिता खड़े मां के आराम कर खाड़ आराम कर चोखा तो पैसे ने नहीं था अब पैसे तो चोखा तनख्वाह देना खणी था को तनख्वाह देना तो कुछ जगह नहीं साले मारी कुट्ठी देनी है साडे तो दोर में मरदा तू हुन माल दी गलती कर जलते कर लोए ना दे पिया तई को क्या करा बहुत सदी मौत सदी के मरदा खड़े चोखी तनख्वाह देनी अब पेट पवी तनख्वाह मेल में दिए तनख्वाह जितना माल दी खिदमत कर ते जरा तो माल दा चुप कर खाड़ बड़ा जल्दी कर बड़ा तू को रही तू मैंने भाई यार तू जल्दी चोखी कर तनख्वाह दे दी यार तनख्वाह तो मिल देती है झगड़ा नहीं करीदा मेरा पुत्र मेरा जल्दी झगड़ा कर चोखी माल दी तू जरा जल्दी कर रे मैं आ जाए आगे ती में भूखे मरदा कितना मरदा खड़ा हाँ भूखे मार कटी मार तू जल्दी कर वेला बोला नहीं दादा तू मेहरबानी कर ये तो तू चोखी तनख्वाह दे दे बिलाल तू 12 महीने ये ठेला नहीं माल दी कर शुक्र है मैं आ गया पहुंच गया था मैं रोजा ना यो काम ना मुझे रोदा यो काम दे तनख्वाह दा झेड़ा लगे तनख्वाह कुड़ियां लाने में तनख्वाह तो कुंबेली में लिए पोतरे काम करी दे जल्दी मांग छोड़ा बक्के मरदा करे बस्ता खड़े तू ना तेरे टायर जल जा रहे बस्ते दा आके तो बस्ता दे बने दिया ये कर तू ना तो सफाई ले दी एक तो सही है आजा धीमे तू जबान मार ली है ए अल्लाह ला बंदा है लेकिन सोचा मारना आपड़ा तो ये तो कार मैं तू में मत रहा यार बिस्मिल्लाह माशाअल्लाह हां पहले अपनी सफाई तो कर रात 12 जाए 12 चाहिए कितना बजवा था वाले चाहिए तो कोई पास आ सुक्की सट्टे आए ने ये 70 रुपया और मिया केना ये तो रेत सट्टी है क्या सट्टू क्या सटू पास आ सुक्की पीछे को मिस्त्री ताला को प्लास्टर करवा अच्छा चलो ठीक है करने ने हाँ। ये गोदा मेरा जरा है ये चंगा बंदा है यो आधा बेजरी गाल तू तवज्जो काने बिया करना अच्छा पीछे साफ सुथरा हिसाब है सारी बात है सारी बात है हां हां बस बस से पीछे तू पीछे बिया बंदा कोई ना लपसी मैं को कोई ना लपसी लपसे तो बोला बस से तो बस है हां हिसाब सारा खीर रखा रखे को बाहर मोड़े दे भला खीर ओडे में ना रहे हां आज देखो खीर के आगे आधे यार साइकिल पीछे से ढाना तेरा कच्चा किलो कितना 3 किलो बेच रहा तू कितना किलो बेच रहा पूछे थे लाला बंदा तू आज मैं कोई गाल से पहले नहीं रखी तेरा फोन बंद तो हर वेले मैं किथा तो बोला खुदा दा बंदा तू दसे था आज नुकसान की घड़े मेरा बोला जा मजा त्रा छुट्टी देना नहीं मैं अपना बात को क्लियर कर अपने को बिस्मिल्लाह रोज खीर पीना रोज घर चावे ना नहीं था खीर पूरा चला मतलब है एक तो सही पूरा बंदा है 14 मन बजा दिया ते जवान दा तेरा काम ना रखना को बैठ निजाम मानी बैठ तेरा काम ना कभी खीर करे सर ए अल्लाह दे चढ़ांगे देरो हां मेरा मेरे खाज रखे तेरा भोज रखे खा ले गाड़ी सा तू दस
तू क्या करे थे हाँ? तू क्या ना तेरा करे भाई लगता खावे क्या कर तू तू फारे कहीं अच्छा मैं फारे फारे कहीं तू अच्छा हाँ तू गोदा नहीं ले माया हाँ तुमको नहीं में वाह हाँ अदे मैं को खीर पी मार के नहीं दे तेरा 2 किलो दूहे दे वजो पर पी छोड़े चोरी दरवाजा बंद कर अच्छा हां तू क्या समझी गड़ी वो ढेर घटा 14 मन बता दिया पे सच्ची ने कच्चा रुहाना सा कनाल पे ता बच्चा असल ने कच्चा सारा खीर कूड़ मरे ना 4 किलो 14 मन बता ने यही बचा खड़े कूड़ मरे नहीं ये सड़ गए सारी रात बंद है चाहे तो मैं बात पकी पे सारा जवाब मेरी सारी तू खंडा रह गई अल्लाह शाम को सारी जवाब है सारी बात पैसे मना दो दिख नहीं यो किंदा यो गिंदा करे अपना केले हमारी खांड कानी सब्जी कानी क्या है इतने में कपड़े कानी केले बाले जिटा तुटा पर सदा दी लामाई कर दी दीवार को माला दे अच्छा या बस छुट्टी दी तनख्वाह इंदी कवर कर रहे बाजरा डाट डा उधर करे दिया है सारी खादी करे खादी में भाड़ा छुट्टी देती खादी करे मदी खादी करे खादे छुट्टी दे दोगी 14 मन बता दे जो 5 किलो खीरी था 3 किलो घर वाह इंदे ओए बहुत सटवे ओए बहुत सटवे तू के मेरा सटा पतरा चमचे गिरा पे कर दी बहुत सट गोता घर है बेटे यार फसा ना मेला ओए मां को ये नहीं फसा तू मेरा तनख्वाह दे दे तनख्वाह दे दे साहब तनख्वाह दे दे तू यार तनख्वाह आज तेरा हिसाब तनख्वाह दे बस गाल सुन तेरा हिसाब दिला बेटा को आज छुट्टी हाँ बस तू हिसाब दे वेला मैं देना बेटा को हिसाब भाई साहब कितनी ठीक बढ़ रही है हिसाब कितनी बढ़ रही 4000 रुपया 4000 क्यों बढ़ रहे हाँ 10,000 रुपया बढ़ भाई रहे ये जरा गिद्दी ए मौत सनी जरा गिद्दी खड़ी वो मैं कितनी गणा देख ये हिसाब दे भाई कितना गिद्दी जो ही नहीं पैसे कितना मैं तेरा दुकान ते खाता लिखा पे बड़ी बात से जे तो बात ना दिला 15000 मुके करना ना ते 15,000 ते कोई छुट्टी कोई नहीं 15000 मुके 15 घंटा ना तो मैं बाल क्या पड़ गया बाल क्या चल रहा तो कुछ से ना की ता बात तो पी नहीं जा रहा ते को 15 ने था ये जो झेला लाई आए जेना तू कसा मिले ना हाथ है ये दुकान ते ही दे खाते हैं कितना खाते हाँ, हैं हर खाते हैं चीज़ कि 6 महीने बाद किने करे बात आ हाल दे बात अंदई कुछ दे नहीं था जल्दी से पक्का पड़ गई जब जब ठीक है तो मैं देऊं पैसा मिलवे सी पैसा देता तू पीछे यार बैठे बड़ा प्यारा तो तू ही में यार मैं हाँ तू पैसा देता तू आवाज सहित मैंने झेड़ा ला दे तू हर ना शे- यार कोई खीर दिखा रही मालदा ना काचे खीर होटल दे वेना पे तेरे उडे तेरे वेना पे हाँ वो तो चौका पैसा खड़े दिया न मान वेना पे ना, किदे गए पैसा किदे गए मैं को भाई मिल गया पैसा हाँ किदे गए तक नु मैं खीर दो थी कोई चार दे पैसा का दे नहीं ये था। हिसाब दे उए आके तू हिसाब दे खान साहब तेरा आके ना पैसा ये वही को लो हिसाब दे हिसाब भाईजान तेरे को लो पैसा है ये पैसा रहा है। पैसा उन्हें आके वही को लो पैसा है तेरे आप राख को लो खीर अलग भाई खीर अलग लो क्यों खीर तू गाबे ये मां को धंधी पिए देख बता तू कसा नहीं दे तनख्वाह सा को देने दे गाबे गाबी देख जब बात ये संत कभी की रखी रोसी बस नहीं खिंदे पे हैं नींदे तो पे हैं कंडा घिन तो हर महीने की तेरी यार ये बात बस तांता पांता भाई खाल बंडे अंदर यार आ मेंदे हां पंजी आते में कमी ने करिया खड़े होना ना खी देनी कमी ओए खाल बस्ता हो दे ना मालिक की खी दे ले हूं तू देख नहीं करे फाली धंधे पार तू कशे दे से ना साको यार मेल वेंदे तो हाँ मैं अपनी मर्जी दी तनख्वाह किनसा बस चलो तनख्वाह तो को लेना तनख्वाह देना अपनी मर्जी दी किनसा गाल सिद्धि यार तनख्वाह तो को मेल वेथी झेला क्यों करना नहीं आ हां कसा उन्हें हाथ चालू बस सेदा उन्हें कसा सटे दे हाथ ते काम कर दी सके ने पे हां आज पैसे क्लियर करेंगे ये जा पैसा मेल में नहीं गिन ये तो नहीं ढाण ला सही मेल वेंदे पैसा नहीं तुसा आखी हाँ। बैठे जेरी गाल तुसा आखी बैठे हुआ पूरी कर दे बस बस पूरी करो तो जा इनमें खाली पुलाव होए तो बात पीछे डंगर खड़े रहा नहीं मैं खाली पुला नहीं है अच्छा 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 काहे के गाल कर दी थी बात ठीक है बस ठीक है और कितनी तनख्वाह देनी है को ये को तनख्वाह दे मैं अपनी मर्जी से 1000 बच्चा के कुछ वापस कर दे मैं अपनी मर्जी से किनसा यार मर्जी दी मैं अपनी मर्जी से किनसा यार मिल में दिए थे कुम मर्जी मैं दी डाल हाँ मैं अपनी मर्जी से किनसा भाईजान मर्जी देते को हाँ, दे दे बस मैं तू देख पुत्र खड़ा रहे मन ते को मिल में दिए मैं अपनी मर्जी से तनख्वाह किनसा यार तनख्वाह मिल में नहीं बड़ा से ना कोई भों है ना कैसे यार इधर सब माल है तू अंधा धैमा धमाए मार यार ये वेले तो आए हैं और तू तो सही दा दस
दस क्या केरी शय कहानी अपनी मर्जी है हर शय कहानी ना दाल है ना कशे कोई ना वो खाले सब ना शय आवे कोई ना लिए कशे मैं है हुने नहीं मैं हुने फोन कीते अब्बा हुन आए कोई भाई यार आज नहीं तो कोलो नहीं आंदा दूर है। ये थे ना ना खड़े तो जरा मैं भी ते क्या करे ना खणी तू मेरा जीवे शाला तू ध्यान करे नहीं कशे तो कर मेरे ना तेरे ऊपर ढेली ये करा माल देख के जा बोल बोल यार तू ध्यानदारी करे नहीं तो मैं तेरे ऊपर ढेली करा कितनी खड़ी हाँ तू अंधा नहीं में था मैं यार आज आओ सांग उतर रो दो देख बोल बोल खड़े माल देख सही तू तेरी हियाती होवे तू इन्हें खिदमत करी कर तू देख इन्हें खिदमत करे लग यार रहा तो तू तेरी 1000 रुपया नहीं मेरे मैं भी तेरे ऊपर ढेली बाल करा बोल की थी पैसा दे उतना ही यार माल मैं ले तेरे ऊपर ढेली खड़ा मेरा मक्खन है ये माल जो लखे रुपए में तेरे को नहीं दिखा देख सही फल तो देख निकले एक खिदमत करे भाई देख देख खड़े थिया देख ध्यानदारी करन दे तू तो अंधा नहीं में यार मैं ऐसा रोज जारी ना सा को तनख्वाह नहीं ना कशे तनख्वाह मिल वे थी 15 नहीं तारीख मिलती को तनख्वाह मिल वे थी हां 15 को मिल वे थी 15 चांद चौड़ी दा उसी को तनख्वाह दा भाई यार मिल वे थी तो को आदत पिया अब्बा तू हुन आन दे साको फिर क्या आन मेरा दे मक्खन ते को मिल वे थी तनख्वाह हुन भू खुट्टा पे भूम खा मत लगता है नहीं ए माल दा खा कानी यार तू कितो ने से ट्रक बहुत आ तलंगा थी ना ए, नहीं ट्रक बहुत आ जावे सी मैं तलंगा फोन थी ना किती मैंने करा? कहे हे देखा कोई ए, भू है मैं हुणे फोन करना तू कर फोन हाँ। भू आवे खा आवे हेलो हां जल्दी दा कर एक ट्रक जरा भूंदा भेज दे इसने माल दा भूं मुक गए हाँ। जल्दी भेज जल्दी बोल जा रे तो ठीक है भरे ना जाना था तो कुड़े में खड़ा है एक से तुम लो मैं फोन कीते हूं आगे अंधा पे ट्रक